पटेटो आलू के शक्ल का आया मेरे घर पे, देखो क्यूटी सा एक बच्चा। गाल है भटूरे जैसे, छोले जैसी आंखें, हंस दे तो लगता है चमक उठे सारी राहें। छोटी छोटी उंगलियां पकड़ लेती मेरी उंगली, चलना सीखते सीखते गिर जाए फिर भी हंस ली। गोलू मोलू क्यूट पटेटो आलू के शक्ल